हेलो एवरीवन, मैं हूँ दीप्ति और दीप्ति की रसोई में आपका हार्दिक स्वागत है फ्रेंड्स। तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए काढ़े की रेसिपी। अगर आपका गला खराब है, सर्दी जुकाम या बुखार है, किसी भी तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, तो फ्रेंड्स उसके लिए एक रामबाण इलाज है। काढ़े को आप बनाएं और सुबह शाम इसको आधा आधा गिलास पिएं, फुल फैमिली पिएं। जिसको भी खांसी जुकाम बुखार किसी भी तरह का इन्फेक्शन है, सारे इन्फेक्शन खत्म कर देगा। बिल्कुल 2 दिन में आधा आधा गिलास इसको पिए, 2 दिन में बिल्कुल आपकी खांसी जुकाम बिल्कुल खत्म हो जाएंगे फ्रेंड्स। तो चलिए हम इस काढ़े को बनाना रेडी करते हैं। इसके लिए हमने एक बर्तन रख दिया है और उसमें हम 2 गिलास पानी डाल देंगे। 2 गिलास पानी डाल देंगे और फ्रेंड्स इसको बॉईल करेंगे हम, अच्छा गर्म कर लेंगे इसको। और इसके बाद हमने ये ले ली है कुछ 7 से 8 काली मिर्ची ले ली है और 2 लौंग ले ली है और आधा छोटी चम्मच हमने अजवाइन ले ली है और 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया और 5 से 6 करी हमने तुलसी के पत्ते ले लिए हैं। और काली मिर्च और लौंग को हमने कूट लिया है दरदरा ओखली में डालकर, और इसको हम पानी में डाल देंगे। अजवाइन अपने जो हमने लिए ना, अजवाइन और तुलसी के पत्ते, अदरक कद्दूकस कर लिया हमने अदरक को। आप चाहें तो ओखली में डालकर इसको दरदरा कर सकते हैं। और तुलसी के पत्ते भी हम तोड़कर इसमें डाल देंगे फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा काढ़ा बनकर रेडी होगा हमारा। हमें डॉक्टर के पास दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और सभी तरह के इन्फेक्शन ख़त्म करता है फ्रेंड्स ये, और हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। इम्यूनिटी बूस्टर भी है ये फ्रेंड्स। और आधा छोटी चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधा छोटी चम्मच ही हम इसमें काला नमक डाल देंगे और इसको मिक्सचर को हम चला देंगे और इसको बॉईल होने देंगे। और फ्रेंड्स जब तक हमें इसको बॉईल करना है, जब तक हमारा ये काढ़ा आधा ना रह जाए। हमने 2 गिलास पानी डाले थे इसमें, वो 1 गिलास रह जाए, हमें आधा करना है इसका। बॉईल करते हुए स्लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इसे बॉईल करना है, अच्छे से बॉईल करना है। बस ये आधा रह जाए तो हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है फ्रेंड्स। तो बहुत ही बढ़िया काढ़ा है, मैं इसी का सेवन करती हूँ, मैं खुद पीती हूँ और बच्चों को भी देती हूँ। अभी सर्दियों में तो ना सर्दी होगी ना खांसी होगी, और होगी भी तो बिल्कुल 1-2 दिन में बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। आधा आधा गिलास इसका पिएं। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें काढ़े की रेसिपी को। तो फ्रेंड्स हमारे काढ़ा बनकर रेडी हो चुका है। हम इसको स्ट्रेनर में छान लेते हैं। अब देख सकते हैं मैंने 2 गिलास पानी डाला था, ये कप छोटे हैं फ्रेंड्स, तो मैंने 2 कप में अपने दोनों बच्चों के लिए बनाया है। उनको कोल्ड हो रहा था तो मैं अपने बच्चों को दूंगी ये। और फ्रेंड्स अगर आप इसमें शहद का यूज करना चाहते हैं तो 1 चम्मच इसमें शहद भी डाल सकते हैं, जिससे आपको कड़वा कम लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय एंड टेक केयर।